लाला शिकारी, लाला हाथ मिला दो, लाला शिकारी हाथ मिला। जा रहे रहमान गोथ, दुआ करना हमारे लिए बड़ा वाला गिफ्ट लग गया है। हमारे साथ आरिफ भाई हैं, ये भी बहुत पुराने शिकारी हैं। और हमारे साथ एक हमारे लाला हैं, खड़े हुए, ये भी बहुत अच्छे शिकारी हैं, माने हुए खिलाड़ी हैं, बचपन से खेलते हुए हैं। और हमारे अवेश भाई हैं, ये चाइना से स्टिक लेकर आए। आज वो वाली हम चाइना की स्टिक से आपको शिकार खेल के दिखाएंगे और बड़े मानसेर पकड़ के दिखाएंगे। ये हमारे पास स्टिक है और हम लोग मानसेर पकड़ के दिखाएंगे। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. सारे कार के मोटरसाइकिल के एक्सेल वगैरह सब निकाल के लिया है। ये भाई शेप से निकाला दिखा जी भाई, कितना निकाला कितना क्या लग गया यार, तुम उसको पकड़ो यार, क्या भला है। अबे आरिफ भाई क्या क्या अरे आरिफ भाई क्या क्या पकड़ के ला रहे हो तुम? अबे आरिफ भाई क्या पकड़ के वो? अबे आरिफ भाई बहुत खतरनाक लग रही है यार ये। क्या करे यार तुम इधर? अबे पास से दूर करो यार आरिफ भाई। आरिफ भाई उधर करो, उधर ही रखे रहने दो, उधर ही रखे रहने दो आरिफ भाई। आरिफ भाई उधर ही रखे रहने दो। आरिफ भाई उधर करो, उधर करो। इसका काटा ना, इसके अंदर फंस गया। मामा बेड़ी आओ, मामा बेड़ी आओ, मामा बेड़ी आओ। मामा पहली दफा आए क्या?
शीशे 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 श्यामलांग ए श्यामलांग चाइनीज की लग गई। हेलो ब्रो, स्लो स्लो। अबे इतना बड़ा ने पकड़ा चाइनीज ने खींचे से ना था जैसे पता नहीं कितने किलो का पकड़ लिया। खींचे से ना रहमान को सौगातें बता रहे हैं। रहमान को